पिछले कल चंबा में हुई इतनी भयंकर बारिश ने इतना कहर मचा दिया जिसका अंजाम सुबह कुछ ऐसा देखने को मिलता है। चंबा से घर आते आते मेरी इतनी हिम्मत नहीं थी कि मैं फोन निकाल के वीडियो बना पाऊं, क्योंकि रोड के ऐसे हालातों को देख के बस मुझे ये था कि कैसे न कैसे करके घर पहुंचना है। ऐसी ऐसी जगहों और कीचड़ों में से बाइक निकाली, आप सोच भी नहीं सकते कितनी माड़ी हालत हुई होगी। 7 बजे चंबा से चला था क्योंकि 9 बजे मुझे ड्यूटी पे पहुंचना था, लेकिन घर पहुंचते मुझे 11 बज गए। फटाफट घर पहुंचा, चेंज किया, मिस्त्रियों को देखा वो प्लास्टर करने में लगे हुए और खुद मैं फील्ड पे आ गया। यार वही जियो टैगिंग वाली प्रथा जो निभानी है, लाइन टू लाइन चल के टैंक टू टैंक, मतलब इतना चलना पड़ रहा है कि मेरे एवरेज स्टेप्स ही 15-16 हजार आ रहे हैं। जियो टैगिंग करने के बाद जब मैं घर पहुंचा तो मुझे एक और काम पड़ गया। कल को उस वाली किचन की दीवार पे प्लास्टर होगा, लेकिन उससे पहले हमें पाइप फिटिंग का काम करना है। और उसे करवाने के लिए मेरी मदद मन्नू भाई और चाचू जी मिलके कर रहे हैं। आज तो एकदम सिट्टी पिट्टी गुल होगी भिड़ू। अब कल मिलते हैं।